हेलो फ्रेंड्स, आज हम बच्चों की विकास स्वास्थ्य चिकित्सा में प्रयोग होने वाले कुछ महत्वपूर्ण योगों का अध्ययन करेंगे। इसका रेफरेंस है भेषज रत्नावली बाल रोगाधिकार। चित्रकादि चूर्ण, चित्रक मूल, सुंठी, दंती, इंद्रायण मूल, इन सभी के समभाग चूर्णों को मिलाकर 500 मिलीग्राम की मात्रा में मधु से मिलाकर यदि बालक को दिया जाता है और उसके पश्चात सुपोषण जल बालक को पिलाया जाता है तो बालक के काश श्वास हिक्का रोग नष्ट हो जाते हैं। द्राक्षादि लेप, यदि शिशु को द्राक्षा कल्क, हरित की चूर्ण, पीपली चूर्ण के समभाग चूर्ण में मधु एवं घी मिलाकर चटाया जाता है तो बालकों के काश श्वास तथा तमक श्वास रोग नष्ट हो जाते हैं। मुस्करादि चूर्ण, यदि शिशु को मुस्कर मूल, अत्तीस, काकड़ा सिंगी, पीपली तथा यवास इनके समभाग चूर्ण को मधु में मिलाकर बालकों को चटाया जाता है तो बालकों में उत्पन्न होने वाले 5 प्रकार के काश नष्ट हो जाते हैं।